हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों, आज का टॉपिक है कोर्जा, इन्फ्लुएंजा, कफ, कोल्ड। दोस्तों, जैसे मौसम चेंज हो रहा है, प्रत्येक बच्चे को खांसी हो रही है। मौसम चेंज होने पर खांसी, जुखाम, बुखार ये आम तौर पर हो रहे हैं और जिनसे बच्चे या बड़े सब परेशान हैं। मौसम के बदलते प्रभाव का असर हर बॉडी पर पड़ता है। दोस्तों, अगर आपको नज़ला जुखाम ज़्यादा परेशान कर रहा है या आप बार बार दवाई ले लेकर थक गए हैं, आपको आराम नहीं आ रहा है, या आपके नाक फंस गए हैं, या आपके गले में पीड़ा है, या टॉन्सिल्स ज़्यादा बढ़ रहे हैं, खाना पीना सब गले में दर्द करते हुए जा रहा है, तो दोस्तों यह वीडियो आपके लिए ख़ास होने जा रही है। दोस्तों, अगर किसी बड़े बूढ़े बुज़ुर्ग को कोई भी परेशानी हो, मौसम चेंज हो रहा है, जैसे आपको कोल्ड ज़्यादा हो रहा हो, गले में पीड़ा ज़्यादा हो रही हो, तो आपके लिए मैं एक मेडिसिन लेकर आया हूँ जिसका नाम है BC5, यानी कि बायोकेमिक नंबर 5। दोस्तों, आप इस मेडिसिन की 5 टैबलेट्स दिन में 3 बार गर्म पानी में घोलकर इस्तेमाल करें। दोस्तों, आप इसके लगातार प्रयोग से अपने आप को बिल्कुल स्वस्थ कर सकते हैं। दोस्तों, आपको अगर नज़ला जुखाम, बुखार, साइनस की प्रॉब्लम चल रही है, आपका गला स्टॉक हो रहा है, तो यह मेडिसिन आपको तुरंत लाभ देगी और आप इसके प्रयोग से बदन दर्द, सिर दर्द और शरीर में जो पीड़ा हो रही है उस पीड़ा से भी राहत पा सकते हैं। दोस्तों, आप इस मेडिसिन को गर्म पानी में घोलकर इस्तेमाल करें और इस गोली को खाने के आधा घंटा के बाद या आधा घंटे के पहले 5 गोली गर्म पानी में घोलकर दिन में को कम से कम 3 बार इस्तेमाल करें। और अगर आपको ज़्यादा परेशानी है तो आप इसको 1 घंटा के बाद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, आप इसके निरंतर प्रयोग से बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे। यह आपके शरीर का दर्द, पीड़ा सब दूर कर देगा। यह एक बहुत ही विश्वसनीय कॉम्बिनेशन है और इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। आप इसे छोटे बच्चों को भी 1 चम्मच पानी में 2 गोली घोलकर दूसरी चम्मच से फोड़कर पिला सकते हैं। यह हल्के गुनगुने पानी में ज़्यादा लाभ देता है। दोस्तों, आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल करें और अपने आप को इस बदलते मौसम से बचाएं और सुरक्षित रहें, खुश रहें और हंसते रहें। दोस्तों, हम चाहते हैं हर परिवार खुश रहे, हंसता रहे, स्वस्थ रहे। यही हमारी मनोकामना है। दोस्तों, आपको अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप मेरे कॉन्टैक्ट नंबर 88 650 510 44 या 90 27 28 65 99 पर कॉल कर सकते हैं और अपना ट्रीटमेंट ले सकते हैं। आप हमारे क्लिनिक चौधरी होम्योपैथिक सेंटर, निकट रोडवेज, कुरपाजी पर भी आकर मिल सकते हैं। दोस्तों, हमारा क्लिनिक आपको नेट पर भी मिल जाएगा। आप गूगल पर हमारे मैप्स को डालें चौधरी होम्योपैथिक सेंटर, तो आपको पूरा मैप्स मिल जाएगा। आप हम तक आसानी से पहुंच सकते हैं। मैप्स पर भी आपको आराम से हमारा एड्रेस मिल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों।